देखो फ्रेंड्स आपण गोटे बहुत बढ़िया निजुक्तिर सुजोग आसी ओडिशा रेलवे पे आप निजुक्ति रही रेलवे रिक्रुटमेंट 2021 रही टोटाल पोस्ट आपंकर 2532 रही बहुत बड़ सुजोग रही भिडियो शेष में देखूँ और भिडियो लाइक करूँ चैनल जदि नुआ चैनल को सब्सक्राइब करूँ कहीं मुझे प्रतिदिन आपंया जॉब अपडेट नहीं आसबि देखो आप देखिए ऑर्गेनाइजेशन नेम रही रेलवे रिक्रुटमेंट सेल आपंकर रेलवे जॉब रही अप्रेंटिसशिप पदवी आपंकर वैकेंसी रही टोटाल पदवी जो रही आपंकर 2532 रही 2532 पदवी मैंने बहुत बड़ सुजोग रही आपने समस्ते जानिथे रेलवे हूँ सेंट्रल गवर्नमेंट अंडर में तेणु यहाँ आपंकर सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब रोचे आपंकर केंद्र सरकार चाकरी आपंकर रोचे यहाँ सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब आपंकर रोचे आवेदन प्रक्रिया ऑनलाइन रही ऑनलाइन आपको आवेदन करने पड़ो सिलेक्शन प्रोसीजर में आप देखिए आपंकर कौन एग्जाम हेरिका नहीं केवल मेरिट बेसीस आपंकर सिलेक्शन कर किसी एग्जाम हेरिका आपंकर हम ना देखो सालारी बहुत भल रोटा कि आपंकर गुड सालारी रही अप्रेंटिसशिप रूल अनुसार आपंकर सालारी बहुत भल रही देखो आप्लिकेसन फी आपंकर जेनराल आउ ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट मात्र 100 टंका रखाई और एससी एसटी जो मैंने रही से फी कौन नहीं से मागणार आवेदन करेंगे हु कैन अप्लाई देखिए ऑल ओडिशा कैंडिडेट को आवेदन करेंगे जदि आप जॉब पाँच आप भारत भीतर रही चाकरी करेंगे ऑनलाइन आपको आवेदन करने पड़ो देखो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन शिक्षागत योग्यता कथा कहगले जब आप दशम और आईटीआई कर दशम कि आईटीआई कर आवेदन करेंगे बयस मिनिमम 15 वर्ष होता दरकार मैक्सिमम 24 जब 15 ରୁ 24 वर्ष भितर आपंकर बयस होती आवेदन करेंगे देखो आप ये देखिए आपंकर आवेदन स्टार्ट डेट आपंकर 6 फेब्रुआरी स्टार्ट हो चलानी और शेष तारीख रही 5 मार्च भितर आपको आवेदन करने पड़ो तापर आप आवेदन करेंगे ना देखो सर्वप्रथम आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में जी डिस्क्रिप्शन में जो लिंक देती क्लिक करेंगे क्लिक कले पेज को आसीजे आसला आप अप्लाई लिंक पाइबे और ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो आसी तार डाउनलोड लिंक पाइबे क्लिक कर डाउनलोड कर डिटेल चेक करेंगे और आवेदन करेंगे जदि किसी डाउट रोचे मन में कमेंट करूँ मुझे गोटे सेपरेट वीडियो नहीं आसबि धन्यवाद।